गाइज मु हूँ रतिरंजन महापात्र। आज आपण तो जानी नथिबे मु आज फास्ट गोटे न्यू ब्लॉग स्टार्ट करुचे। ठीक है ना, मु आगर गैरेज काम करते नुआ गैरेज काम करुचे। आज राति 11 ब्लॉग स्टार्ट करते करते दिन में बहुत किसी काम थिला ना, से राति आज स्टार्ट करचे। देखो आज ये गाड़ीटा काम अच्छे। आज ये जो डम्फरटा बाहर कल सकाल आपन को सब किसी देखेबी। ये डम्फरटा काम अच्छी। आज गोटे हाइड्रा काम चली चलते देखिए। चलते हाइड्रा तो इंजन खोला है, इंजन खोला आज फिटिंग है ना, से काम चली। चलते मुझे लाइट एक वगैरह दे देखो। आज हाइड्राटा काम चलती।